बनाने जा रही हूँ अरुई की भाजी, जिसके लिए मैंने आधा किलो अरुई लिए है, 2 बड़े कटे हुए प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची। कुकर में ये अरुई को अब हम बॉईल कर लेंगे। अभी सारे मसालों को हम पीस लेंगे। अरुई बनाने के लिए मैंने 3 चम्मच तेल डाल दिया फ्राई। मैंने इसमें अजवाइन डाल दिया। अब इसे हम होने देंगे। मैं हल्दी डालूंगी और अब मैं इसमें पिसा हुआ मसाला डालूंगी। 1 चम्मच पिसी हुआ जीरा डाल देंगे। धीमे आंच पे पकने देंगे। अरुई मेरी बॉईल हो चुकी है। अब इसे छील कर हम काट। ये मसाला हो चुका है, इसने तेल छोड़ दिया है। अब इसमें कटी हुई अरुई डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। भाजी पक के तैयार हो चुकी है। अब मैं इसमें कोथिमीर डाल दूंगी। अब हम इसे सर्व कर लेंगे।